ସ୍ୱାଗତ। ଏଇ ରହୁଛି ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ ରିକ୍ରୁଟମେଣ୍ଟ ଅପଡେଟ୍। କିଛି ଟିଚର୍ ରିକ୍ରୁଟମେଣ୍ଟ ରହିଛି, କିଛି କ୍ଲରିକାଲ ରିକ୍ରୁଟମେଣ୍ଟ ରହିଛି, କିଛି ଡିଫରେଣ୍ଟ ସେକ୍ଟର ରିକ୍ରୁଟମେଣ୍ଟ ରହିଛି। ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଆପଣ ହେଲ୍ପଫୁଲ୍ ରହିବେ। ତ ଦେଖନ୍ତୁ, ଫାର୍ଷ୍ଟ ଅଫ୍ ଅଲ୍ ରିଜିନାଲ ଇନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁଟ୍ ଅଫ୍ ଏଜୁକେସନ୍ ଭୁବନେଶ୍ୱର ପକ୍ଷରୁ 23/5/2022 ନୋଟିଫିକେସନ୍, ଆଣ୍ଡ ଏଥିରେ ଆପଣ ଦେଖିପାରିବେ ଆପଣଙ୍କର ୱାକ୍ ଇନ୍ ଇଣ୍ଟରଭ୍ୟୁ ରହିଛି। ଆପଣ ବି ଡାଇରେକ୍ଟ PDF ପାଇପାରିବେ RIE.vvs.ac.in। ଦେଖନ୍ତୁ, ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ କହି ରଖିବାକୁ ଚାହିଁବି, ଆପଣଙ୍କର ଏନ୍ଗେଜମେଣ୍ଟ ରହିଛି up to 30/4/2023, କାହିଁକିନା ସେଇ ଟେନ୍ୟୁର୍ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ହେବ। ୱାନ୍ ଇୟର୍ ଟେନ୍ୟୁର୍ ପରେ ଡିଫରେଣ୍ଟ ଆଉ ଥରେ ଇଣ୍ଟରଭ୍ୟୁ ହେବ, ଆଉ ଥରେ ଟିଚର୍ ରହିବେ। ତ ଆପଣ ଦେଖନ୍ତୁ, PGT ଇଂଲିଶ ରହିଛି 30/30 ଇଣ୍ଟରଭ୍ୟୁ, ଆଣ୍ଡ PGT ଜୋଗ୍ରାଫି 7/6 ଇଣ୍ଟରଭ୍ୟୁ, PGT ବାୟୋଲୋଜି 1/6 ଇଣ୍ଟରଭ୍ୟୁ, ଆଣ୍ଡ PGT ପଲିଟିକାଲ ସାଇନ୍ସ 1/6 ଇଣ୍ଟରଭ୍ୟୁ, ଆଣ୍ଡ PGT ସାଂସ୍କ୍ରିଟ 30/5 ଇଣ୍ଟରଭ୍ୟୁ। ଏଜୁକେସନ୍ କ୍ୱାଲିଫିକେସନ୍ ମେନ୍ସନ୍ କରାଯାଇଛି, ମାଷ୍ଟର୍ ଡିଗ୍ରୀ 50% ମାର୍କ, ତା ସହିତ BEd ରିକ୍ୱାର୍ଡ଼। ଓକେ, ଆଣ୍ଡ PGT ସାଂସ୍କ୍ରିଟ, PGT ଆପଣଙ୍କର ଗାଇଡ଼ାନ୍ସ ଆଣ୍ଡ କାଉନ୍ସିଲିଂ ଭ୍ୟାକାନ୍ସି ଗୋଟେ ଅଛି, ଆଣ୍ଡ TGT ଇଂଲିଶ 2 ଭ୍ୟାକାନ୍ସି, ଯେଉଁଟାକି 30/5 ଆପଣ ଇଣ୍ଟରଭ୍ୟୁ ଅଛି। ଆଣ୍ଡ ତା ସେଠି ଆପଣଙ୍କ ରିକ୍ୱାର୍ଡ଼ କ'ଣ ନା, 4 ଇଣ୍ଡିକେଟେଡ୍ ବିଡ୍ କଲେ ଚଳିବ, ଆପଣ 3 ବିଡ୍ କଲେ ଗ୍ରାଜୁଏସନ୍ କଲେ ଚଳିବ, କିନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କର କନ୍ସର୍ନ ସବଜେକ୍ଟ, ଆପଣଙ୍କର ସବଜେକ୍ଟ କମ୍ବିନେସନ୍ରେ ଥିବା ଦରକାର, 50% ମାର୍କ ଥିବା ଦରକାର ଗ୍ରାଜୁଏସନ୍ରେ। ଆଣ୍ଡ ସେଇ ଆପଣଙ୍କର ଯେଉଁ ରହିଛି ଲାଙ୍ଗୁଏଜ୍, ଯେଉଁଟା ଇଂଲିଶ ଆପଣଙ୍କର ମଗା ହେଇଛି ଲାଙ୍ଗୁଏଜ୍, ସେଇଟା ଆପଣଙ୍କର ଆଇଦର ଇଲେକ୍ଟିଭ୍ ଥିବ, ନହେଲେ ଆପଣଙ୍କର ଯାହା ବି ଅଛି ଅନର୍ସ ଥିବ, କିନ୍ତୁ ଗ୍ରାଜୁଏସନ୍ ଆଟଲିଷ୍ଟ ଆପଣଙ୍କର ୱିଥ୍ ଆଟଲିଷ୍ଟ 50% ମାର୍କ ଆପଣଙ୍କର ଏଗ୍ରିଗେଟ୍ କିମ୍ବା ଥିବା ଦରକାର। କିନ୍ତୁ KVS କ'ଣ କରେ, KVS NVS କ'ଣ କରନ୍ତି, 3 ଯାକ ମାଗନ୍ତି। ଏଠି 3 ମଗା ହେଇନି, ଇଲେକ୍ଟିଭ୍ ଥିଲେ ଚଳିବ, ଆପଣଙ୍କର ସେଇଟା ଅନର୍ସ ଥିଲେ ଚଳିବ, କିନ୍ତୁ ପାସ୍କୁ ନିଆଯିବନି। ଓକେ, PGT ଜୋଗ୍ରାଫି ଅଛି ଗୋଟେ ପୋଷ୍ଟ, TGT ହିଷ୍ଟ୍ରି, TGT ଫିଜିକ୍ସ, TGT କେମିଷ୍ଟ୍ରି, TGT ମ୍ୟାଥମେଟିକ୍ସ, TGT ହିନ୍ଦୀ, TGT ଓଡ଼ିଆ, ଆଣ୍ଡ TGT ଓଡ଼ିଆ 2 ପୋଷ୍ଟ ଅଛି, ହିନ୍ଦୀ ବି 2 ପୋଷ୍ଟ ଅଛି। ଓକେ, ଆଣ୍ଡ TGT ହେଲ୍ଥ ଆଣ୍ଡ ଫିଜିକାଲ ଏଜୁକେସନ୍ ଗୋଟେ ପୋଷ୍ଟ ଅଛି, ଏଠି ଆପଣଙ୍କ BPED ମଗା ହେଇଛି। ଓକେ, ବ୍ୟାଚଲର୍ ଫିଜିକାଲ ଏଜୁକେସନ୍, ଆଣ୍ଡ ଏଜ୍ ଲିମିଟ୍ ଆପଣଙ୍କ 35, TGT ବି ଏଜ୍ ଲିମିଟ୍ 35, ଆଜ୍ ଅନ୍ 1/1/2022। TGT ଡ୍ୟାନ୍ସ ରହିଛି, PRT ବି ପୋଷ୍ଟ ରହିଛି, PRT 3 ଭ୍ୟାକାନ୍ସି ରହିଛି, ଆଣ୍ଡ PRT ମ୍ୟୁଜିକ୍ ଗୋଟେ ରହିଛି, ଆଣ୍ଡ WET ଗୋଟେ ଭ୍ୟାକାନ୍ସି ରହିଛି। PRT ପାଇଁ ଆପଣଙ୍କର CTET ରିକ୍ୱାର୍ଡ଼, ଆପଣଙ୍କର TGT ପାଇଁ ଆପଣ ଦେଖୁଛନ୍ତି, TGT ପାଇଁ ଆପଣଙ୍କୁ ବି CTET ରିକ୍ୱାର୍ଡ଼, ଷ୍ଟେଟ୍ ପେପର୍ 2 ରିକ୍ୱାର୍ଡ଼, ଆଣ୍ଡ ଆପଣଙ୍କର ଦେଖିପାରୁଛନ୍ତି PRT ଯେଉଁମାନେ ଅଛନ୍ତି ସେମାନଙ୍କ ପାଇଁ, ଯେଉଁମାନେ DLED କରୁଛନ୍ତି ସେମାନେ ବି ଏଲିଜିବଲ୍ ହୋଇପାରିବେ, ଯେଉଁମାନେ BED କରୁଛନ୍ତି ସେମାନେ ବି ଏଲିଜିବଲ୍ ହୋଇପାରିବେ। ଓକେ, PRT ଯେଉଁ ପୋଷ୍ଟ ରହିଛି, ତ ଏଥିପାଇଁ ବୋଥ୍ ଏଲିଜିବଲ୍, DLED ଆଣ୍ଡ BED। ଓକେ, ଆଣ୍ଡ ସେଥିପାଇଁ ଆପଣଙ୍କର ଓନ୍ଲି CTET ହିଁ କୁହାହେଇଛି, ଏବଂ ତା ସହିତ ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଛନ୍ତି ସେଇ ସବଜେକ୍ଟରେ, ଯେଉଁ ସବଜେକ୍ଟରେ ଆପଣ PRT ମଗାହେଇଛି ସେମିତିକି ସବଜେକ୍ଟ, ମାନେ PNB ଟିଚର୍ ରହିଛି 8/6/2022 ଇଣ୍ଟରଭ୍ୟୁ, ଆପଣଙ୍କର DEC ଯେଉଁ କୋର୍ସ କରି ସେମାନେ ଏଲିଜିବୁଲ୍, ଆଣ୍ଡ ଡିଫରେଣ୍ଟ ପୋଷ୍ଟ ରହିଛି, ଆପଣ ସବୁ ତ 1 ଟେନ୍ୟୁର୍ ରହିଛି, ଆପଣ ଯେଉଁମାନେ ଆପ୍ଲାଏ କରାଉଛନ୍ତି ଆପ୍ଲାଏ କରିପାରିବେ, ଏବଂ ସାଲାରୀ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ରହିଛି, PGT 27,500, ଆଣ୍ଡ TGT 26,250, PRT 21,250, ଆଣ୍ଡ ଆପଣଙ୍କ PPMA ଟିଚର୍ ଆପଣଙ୍କର 25,000 ସାଲାରୀ ରହିଛି। ଆପଣ ଯେଉଁମାନେ ଆପ୍ଲାଏ କରିବାକୁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି, ଆପଣଙ୍କର ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ କମ୍ୟୁନିକେସନ୍ ୱିଥ୍ ମାନେ ସିଲେକ୍ଟେଡ଼୍ କ୍ୟାଣ୍ଡିଡେଟ୍ସ ଥ୍ରୁ ଇମେଲ୍, ଟେଲିଫୋନ୍ ନମ୍ବର, ପୋଷ୍ଟାଲ କମ୍ୟୁନିକେସନ୍ ୱିଲ୍ ମେଡ୍ ୱିଥ୍ ସିଲେକ୍ଟେଡ଼୍ କ୍ୟାଣ୍ଡିଡେଟ୍ସ ଓନ୍ଲି, ଆଣ୍ଡ ଆପଣ ସେହିଦିନ ଡାଇରେକ୍ଟ ଇଣ୍ଟରଭ୍ୟୁ ଯାଇପାରିବେ। ଆଣ୍ଡ ଇଣ୍ଟରଭ୍ୟୁ ପାଇଁ ଆପଣଙ୍କର ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ଯେଉଁ ଫର୍ମ ରହିଛି, ଆପଣ ଏଠି ରହିଛି ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ଫର୍ମ, ୱେବସାଇଟ୍ ଡାଉନଲୋଡ଼୍ କରିପାରିବେ, ପ୍ରିଣ୍ଟ ଆଉଟ୍ କରିପାରିବେ, ଏଇଟା ଫିଲ୍ଅପ୍ କରିକି ଅରିଜିନାଲ୍ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଭେରିଫିକେସନ୍ ପାଇଁ, ଏବଂ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ସବୁ ଆଟେଷ୍ଟେଡ଼୍, ସେଲ୍ଫ ଆଟେଷ୍ଟେଡ଼୍ କପି, ଆଣ୍ଡ ଆପଣଙ୍କ ପାସପୋର୍ଟ ସାଇଜ୍ ଫଟୋଗ୍ରାଫ୍, ଏସବୁ ରିକ୍ୱାର୍ଡ଼, ଆପଣ ନେଇକି ଯାଇପାରିବେ। ନେକ୍ସଟ୍ ରିକ୍ରୁଟମେଣ୍ଟ ଦେଖିନେବା, ନେକ୍ସଟ୍ ହେଉଛି ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ ଜଜ୍ ନବରଙ୍ଗପୁର ଭ୍ୟାକେନ୍ସି, ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଛନ୍ତି ଏଇଟା 19 ପବ୍ଲିସ୍ ହେଇଛି, ଟୋଟାଲ୍ ଆପଣଙ୍କର ଭ୍ୟାକେନ୍ସି ରହିଛି ଆପଣଙ୍କର 13/4/4, ଅର୍ଥାତ୍ ଆପଣ 21 ଭ୍ୟାକେନ୍ସି, ଷ୍ଟେନୋଗ୍ରାଫର, ଜୁନିୟର କ୍ଲର୍କ ଆଣ୍ଡ ଟାଇପିଷ୍ଟ, ଆଣ୍ଡ ଏଥିପାଇଁ ଆପଣ ଗ୍ରୁପ୍ ସି ପୋଷ୍ଟ ସବୁ ଆପଣ ଆପ୍ଲାଏ କରିପାରିବେ। ଆଣ୍ଡ ଲାଷ୍ଟ ଡେଟ୍ ରହିଛି 22/6/2022, ଆପଣ ଅନଲାଇନ୍ ଏଠି ଆପ୍ଲାଏ କରିବା କୌଣସି ସୁବିଧା ନଥାଏ, ଅଫ୍ଲାଇନ୍ ହିଁ ସବୁଠି ଆପ୍ଲାଏ କରିବେ, ଆପଣ ଜାଣିଛନ୍ତି ସବୁ ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟରୁ ପ୍ରାୟ ପୋଷ୍ଟ ବାହାରେ ଏଥିଲାଗି, ଆଣ୍ଡ ଆର ସିଲେବସ୍ ଅଛି, ରିଟର୍ନ ଏକ୍ଜାମ୍ କରାଯିବ, ରିଟର୍ନ ଏକ୍ଜାମ୍ ପରେ ଆପଣ ସିଲେକ୍ସନ୍ କରାଯିବ, ଆପଣ ଯେଉଁମାନେ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ଆପ୍ଲାଏ କରିବା ପାଇଁ ଆପଣ ଆପ୍ଲାଏ କରିନିଅନ୍ତୁ, ଏ ରହିଛି ଆପଣଙ୍କର ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ଫର୍ମାଟ୍। ନେକ୍ସଟ୍ ରିକ୍ରୁଟମେଣ୍ଟ ଦେଖିନେବା, ନେକ୍ସଟ୍ BSF କନଷ୍ଟେବଲ ରିକ୍ରୁଟମେଣ୍ଟ ରହିଛି, ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଛନ୍ତି SI ମାଷ୍ଟର, SI ଇଞ୍ଜିନ୍ ଡ୍ରାଇଭର, ଟେକ୍ନିକାଲ ପୋଷ୍ଟ କେତେ ରହିଛି, ଆଣ୍ଡ ଆପଣଙ୍କର 22-28 ବୟସସୀମା ଆପଣ ଦେଖିନେବେ, ଏବଂ ଟୋଟାଲ ପୋଷ୍ଟ କେତେ ଦେଖିନେବେ। ତ 10th ପ୍ଲସ୍ ଟୁ ସହିତ ଆପଣଙ୍କର କିଛି ମାନେ ଟ୍ରେନିଂ କ୍ୱାଲିଫିକେସନ୍ ରିକ୍ୱାର୍, ଆପଣ ଯଦି ଟ୍ରେନିଂ ନେଇଛନ୍ତି, କିଛି ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟାଲ ଟ୍ରେନିଂ ନେଇଛନ୍ତି, ନିହାତି ଭାବେ ସେଟା ଆବଶ୍ୟକ, ଏବଂ କେଉଁଠି ଡିପ୍ଲୋମା ମାଗୁଛି, କେଉଁଠି ଟ୍ରେନିଂ ମାଗୁଛି ଆପଣଙ୍କୁ, ସେଟା ଆପଣ ଦେଖିନେବେ। ଆଣ୍ଡ ଯଦି ଆପଣ କ୍ୱାଲିଫିକେସନ୍ ହେଉଛି, ତ ଆପଣ ଆପ୍ଲାଏ କରିନେବେ, ଆପ୍ଲାଏ ରହିଛି ଆପଣଙ୍କର RIE
c.t.bsf.gov.in एंड आपंकर 100 टका लखे फी रही एस सी एस टी फी कौन फी ना तो वर्तमान समय अच्छी अप्लाई करेंगे नेक्स्ट देख ला नेक्स्ट रही सैनिक स्कूल संबलपुर ओडिशा पाखर रिक्रुटमेंट जोटी कि आप टीजीटी मैथ टीजीटी इंग्लिश टीजीटी इंग्लिश नहीं सोशल साइंस एंड जनरल साइंस हिंदी एंड ओडिया युव गोटे गोटे पोस्ट रही एंड कौटा युआर कौटा ओबीसी आप देखने ये सब रेगुलर पोस्ट रही तेनाली रेगुलर पोस्ट आपको जॉइन करा किसी असुविधा ना आप्लाय करूँ सैनिक स्कूल संबलपुर डट इन एंड आप डेट रही 23 June 2022 आप आप्लिकेसन रिसीव पर आप जो सक्सेसफुल आप्लिकेसन रिसीव हम से आप सर्टलिस्ट करा जीवो, देन आपनकर एग्जाम करा जीवो, तापरे सिलेक्शन करा जीवो, तो वर्तमान समय अच्छा अप्लाई करिया पे नेक्स्ट होई छी केंजर पखर रिक्रुटमेंट मु आपनकु नवरंगपुर जो हो रिक्रुटमेंट देखेली केंजर पखर समान ढंगरे आपनकु 18 टी पोस्ट अछि आपन ऑफलाइन ने अप्लाई करि परबे 13/6 पर्यंत लास्ट डेट होई छी एंड देख परछु नेक्स्ट होई छी आपनकर कोरिजेंट रही छी माने आर्मी रो एमटीएस एंड आपनकर एलडीसी रिक्रुटमेंट रो तो पाखापाखि पोस्ट 3टी पोस्ट रही जनरल रो ओबीसी रो गोटे तो टोटल 4टी पोस्ट रही छी आपन चाहूँ अप्लाई करने आप्लाय करेंगे डिटेल्स रही आप देखते वेबसाइट आप सामने इंडियन आर्मी .nic.in एक दिन भर में अप्लाई करेंगे एडवर्टाइजमेंट एडवर्टाइजमेंट आप निश्चित भाव में यही थर ही पब्लीश होती आप मानने एडवर्टाइजमेंट एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज तो बर्तमान आपन अप्लाई करूँ डिस्ट्रिक्ट प्रोजेक्ट समग्र शिक्षार अनुगुल जो पोस्ट आसाला 2018 मसीह आपंकर पार्ट टाइम टीचर वार्डेन से कैनसल कर दिगला से आपरी हे से पोस्ट आप्लाय करते नेक्स्ट होकर आधार अपडेटेशन यूनिक आइडेंटिफिकेशन अथॉरिटी आप जानते सेठी आप रिक्रुटमेंट रही असिस्टेंट डायरेक्टर रही असिस्टेंट टेक्निकल ऑफिसर रही डेप्यूटी डायरेक्टर रही सेक्शन ऑफिसर रही असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर रही सब आप पोस्ट रही तो जब आप अप्लाई करना चाहते निश्चित भाव में 13/6/2022 पर्यटन डेट अच्छी आप www.uidia.gov.in अप्लाई करेंगे तो नेक्स्ट रही आपर सैनिक स्कूल मैंने पक्ष रिक्रुटमेंट जो उत्तर प्रदेश तो ये रेगुलर पोस्ट जो रही आप सजेस्ट करी अप्लाई करने ओबीसी कैटेगरी एंड एससी कैटेगरी टीजीटी इंग्लिश एंड मैथ बाकी म्यूजिक टीचर एंड लाइव असिस्टेंट छाड़ू तो आप अप्लाई करा चाहते निश्चित भाव में आपंकर फोन नंबर मेल आई डी एंड आपंकर वेबसाइट अच्छी आप जोजोग करें नेक्स्ट रही पंजाब नेशनल बैंक पक्षर पीएन रिक्रुटमेंट जोटा कि गंजाम तीनोट गजपति गोटे कलाहां गोटे नयगढ़ गोटे पोस्ट रही एंड गोटे कथा हो जो पोस्ट आप जो सर्कल आप्लाय करा चाहते अर्थात जो डिस्ट्रिक्ट आप्लाय करा चाहते से डिस्ट्रिक्टर आप मैंने रेसीडेंट होता दरकार आप डिस्ट्रिक्टर लोक होता दरकार तो आप देख पार्टी आप 18-24 बयस भितर आप्लाय करेंगे एंड आप मिनिमम 12 क्वालिफिकेशन थे दरकार आप इंग्लीश पढ़ी पार्थ्वा रेडी पढ़ी नपर चलो पढ़ी पार्थ बुझी पार्थ दरकार एंड आपंकर मैंने ऑफलाइन अप्लाई हे एंड जहाँ जहाँ सर्टिफिकेट कॉपी अच्छी आई डी प्रूफ कॉपी अच्छी आप अटैच करके अप्लाई करूँ लास्ट डेट ऑफ रही अप्लाई आप मैंने 20/5 पब्लीश होती एंड लास्ट डेट रही अप्लाई आप देख पार्टी यहाँ 1/1/22 सुधा आप 18-22 वर्ष सुधा दरकार लास्ट डेट अप्लाई 6/6/2022 तुम आप्लाय करेंगे नेक्स्ट रिक्रुटमेंट देखिए ऑफिस ऑफ द कलेक्टर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जाजपुर पक्ष रिक्रुटमेंट कितु यहाँ आप फ्रेश पे नुहे बड़ा दुखर कथ फ्रेश पे 19 चाकरी कितु यहाँ रीएंगेजमेंट रही रिटायरमेंट बेस्ट जो कर सारी आरआई एंड मिनिस्ट्रियल ऑफिसर अमीन से रीएंगेजमेंट मैंने जमी टीचर सांकल से 23 बयस में काम करेंगे 60 वर्ष पर रिटायर कलापर भी से काम करेंगे 18,000 दरमा दीजिए आरआई मानक एंड अमीन मानक 15,000 दरमा दीजिए फोर्थ ग्रेड को 8,500 दरमा दी कि करेंगे ओके तो अर्थात रिटायरमेंट बेसीस रही रिक्रुटमेंट नेक्स्ट देखने नेक्स्ट होती इंडियन एयरफोर्स पक्षर आप देखते ग्रुप सी पोस्ट अर्थात लो डिवीजन क्लर्क पोस्ट रही 4 जब आप्लाय करा चाहते आप अप्लाय करेंगे तो इंडियन एयरफोर्स डट आप वेबसाइट को आसपारे आसिक डायरेक्ट आप्लाय करेंगे 30 भितर आप कमी आप्लाय करेंगे डिटेल्स मेनसन अच्छी आप देख पार्टी तो आप्लिकेसन फर्म आपंकर एगेन्स्ट आप्लाय करेंगे आप्लिकेसन फर्म मेनसन अच्छी जब आप एक्सओबीसी मैं आप कोटा रंड एस सी एस टी ओबीसी मान कोटा र ओबीसी नॉन क्रिमिनल कोटा रहा एंड कोविड 19 गाइडलाइन में एंट्री करेंगे आप्लाय करेंगे रही तरह आप्लिकेसन फर्माट आप्लिकेसन फर्माट फिलअप करके आप्लाय करेंगे ओके तो आप देख पार्टी आपंकर जो रही अनरिजर्व पोस्ट मैंने आपंकर एज लिमिट के एंड आपंकर 28 November सुधा 2021 सुधा आप 18-25 वर्ष होते दरकार और अगर कैटेगोरी आप रिजर्वेशन मिल पाँच ओके
तो आप जो आप्लिकेसन फर्म रही है फिलअप कर आप जो आड्रेस मेनसन कराई आड्रेस हिंसा पठे पारे ये आड्रेस अच्छी ओके नेक्स्ट रिक्रुटमेंट देख ना नेक्स्ट होती एनबीसीसी इंडिया लिमिटेड पक्ष रिक्रुटमेंट आप देखिपी तो ये यदि आपर एजुकेशन क्वालिफिकेशन अच्छे आप्लाई करेंगे फुल टाइम डिग्री इन सिविल इंजीनियरिंग रिक्वायर्ड फास्ट आपर एडिशनल जनरल मैनेजर इंजीनियरिंग एंड नेक्स्ट होती मैनेजमेंट आप एमबीए रिक्वायर्ड एंड टू इयर्स पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री थी चलो मार्क सहित अच्छी देपर भी आपड़ा एलिजिबल एंड स्टेनोग्राफर पोस्ट अच्छी एंड से भी आपर यदि ग्रेजुएसन अच्छी एंड हैंड रईटिंग स्पीड अच्छी देन आपड़ा एलिजिबल आपन निश्चित भाव अप्लाई करा चाहते अप्लाई करेंगे क्लोजिंग डेट होती 16/6/22 तो वेबसाइट रही आपर सामने आप्लाय करेंगे नेक्स्ट रिक्रुटमेंट देखने वा नेक्स्ट होती आपर ऑफिस ऑफ द डिस्ट्रिक्ट प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर समग्र शिक्षा गजपति आप देख जूनियर क्लर्क एंड अकाउंटेंट पोस्ट रही गोटे ओमेन अनइजर्ड ओमेन रही 7,100 दरमा तो आपर डेट रही 20/6/22 सुधा आप अप्लाई करेंगे 200 आपर डिमांड ड्राफ्ट बा आईपीओ सहित आप पठे पारे एंड स्पीड पोस्ट रेजिस्ट्री पोस्ट करेंगे आपर डिटेल्स मेंशन अच्छे आड्रेस आपड़ा ये आड्रेस पठाई ने गजपति एनआईसी डी आप्लिकेसन फर्म अवेलेबल अच्छी ये रही आप डिटेल्स आपर गाइडलाइन एंड ये रही आप आप्लिकेसन फर्म ओके नेक्स्ट देखने एंड नेक्स्ट मुझे आपको आटमिक एनर्जी एजुकेशन सोसाइटर अप्लाई ऑलरेडी कही सारी शेष भिड कर सारी एथर ओनली रिमाइंड करदेली आपको आपड़ी अप्लाई करना आप्लाई करेंगे भिड देखी ना निश्चित भाव देखिपारे तो आज आम शेष करुँ पुणी आप देखा नुआ भिडियो दाय दिखुँ।